दोस्तों बात करते हैं टेरिफाइलिन इंजेक्शन के बारे में। इस इंजेक्शन के अंदर एटोफाइलिन और थियोफाइलिन आता है। दोस्तों इस इंजेक्शन का यूज मुख्य रूप से उन मरीजों में किया जाता है जिन्हें दमा यानी अस्थमा की बीमारी होती है। इस इंजेक्शन को आईवी और आईएम टाइप से लगा सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे यूजफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।